السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ محترم ناظرین آپ کا استقبال ہے پروگرام میں جس کا نام ہے ہمیں زمین کے مسائل پہ بات کرنی ہے میں آپ کا میزبان سرفراز فیضی آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں مہنگی شادیاں یہ ہماری گفتگو کا موضوع ہے مہنگی شادی کے نقصانات کیا ہیں مہنگی شادیاں کس طرح سے ہوتی ہیں ہمارے معاشرے کے اندر کہاں کہاں اسراف اور فضول خرچیاں پائی جاتی ہیں ان پر انشاءاللہ آج ہم گفتگو کریں گے ہمارے ساتھ اہل علم کی جو جماعت موجود ہیں ان سے سب سے پہلے میں ان کا استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ ابو الاس ویدی صاحب آپ سے ہی ہم آغاز کرتے ہیں جب ہم کہتے ہیں کہ مہنگی شادیاں تو معاشرے میں کون کون سی ایسی چیزیں آپ کو دکھتی ہیں کہ ان کو نہیں ہونا چاہیے تھا کہاں مظاہر کیا ہے فضول خرچی کے کہاں دکھتا ہے کہ یہ فضول خرچی ہو رہی ہے کئی مظاہر ہیں میں ذکر کرتا ہوں جیسے ایک تو شادی کے ساتھ یہ مگنی کے رسم کو جوڑ دینا جی شادی کے ساتھ مگنی کی رسم کو جوڑ دینا یہ خود ایک بہت بڑا مظہر ہے جی بلکہ بعض جگہ مگنی میں 60-70 لوگ آتے ہیں جی اور 5-6 لاکھ روپے خرچ ہو جاتے ہیں جی ایک تو یہ ہے اور پھر شادی میں فضول خرچی کے مظاہر میں دیکھیے میرج ہال بک کرنا اور پھر بہت مہنگے میرج ہال بک کیے جا رہے ہیں کھانے کے انواع و اقسام جو بہت ضروری نہیں ہوتے ہیں اور بلکہ آنے والے لوگوں کو بھی اپنے گھروں میں کسی مہمان کی آمد پر بھی اتنے کھانے نہیں بنائے جاتے ہیں اور اسی طرح سے کھانے بنانا یعنی اسٹارٹر ہی 5-5-6-6 ہوتے ہیں جی پھر 2-3-4-5 طرح کا سالن میٹھا بلکہ بعض برادیوں کو تو میں نے دیکھا اس پر جھگڑا کر لیتے ہیں کہ ٹینٹ کے باہر سگریٹ اور پان کیوں نہیں رکھا ہوا ہے اس پر جھگڑا کر لیتے ہیں یہ بھی ایک یعنی ہم نے کھانے وغیرہ کے معاملات میں ان سب چیزوں میں اپنی زندگی میں کوئی برائی اتنی تیزی کے ساتھ بڑھتی ہوئی نہیں دیکھی جتنی نکاح کے میں اور اسی طرح سے دہیج کا معاملہ ہے برات کا معاملہ ہے اور پھر آپ کا کیا اندازہ آج کل یو پی میں برات کتنے لوگ جاتے ہیں شادیوں میں عام طور پہ برات میں تو 200-250-300 لوگ جاتے ہیں آج بھی 200-250 اب بھی جانے جاتے ہیں بلکہ ایسا ہے مرد تو مرد دو دو گاڑیوں بھر کر کے عورتیں برات میں گئی ہیں اور عورتیں مزید درد سر بن جاتی ہیں اچھا گاڑیوں کے حوالے سے بھی ایک مزاج میں نے یہ دیکھا کہ لوگ اس شوق سے نکلتے ہیں کہ گاڑیوں کا قافلہ بڑا ہو جی تو جان بوجھ کر کے جتنے لوگ آ سکتے ہیں اگر 5 گاڑیوں میں تو بک کریں گے 10 گاڑی تاکہ جب برات آئے تو لگے کوئی فوج جو ہے وہ آ رہی ہے بلکہ گاڑیوں کی کوششیں کرتے ہیں کہ کوئی گاڑی فل نہ ہو فل نہ ہو ہاں 3-4 لوگ گاڑیاں زیادہ دکھائی دیں گاڑیاں زیادہ دکھائی دیں یہ بھی فل اور اسی طرح سے اب جیسے سگریٹ پینا ہے پان کھانا ہے جو خالص غیر اسلامی چیز ہے جی اس کا بھی بڑا اہتمام ہوتا ہے بلکہ میں نے ترشیپور کے علاقے میں دیکھا ہے اسپیشل گورکھپور لکھنؤ سے یہ پنواڑی کو بلایا جاتا ہے جی وہ مخصوص مغلوں کے زمانے کے لباس پہن کر کے بہت خاص انداز سے پان کھلاتے ہیں وہاں جی بلکہ میں نے خود اپنے ہاں انتظام نہیں کیا تھا پان وغیرہ کا لوگوں نے کہا بھی میں نے کہا ایسا ہے کہ جو چیزیں شریعت میں جائز ہیں کھانے پینے کے حوالے سے میں نے فقط اس کا انتظام کیا ہے ہم نے غیر اسلامی چیز کو شامل نہیں کیا ہے جی شیخ عبدالشکور صاحب آپ بھی بتائیں آپ شہر میں رہیں شہر کا تجربہ ہے کیا مظاہر ہیں یہاں پہ کن کن چیزوں میں فضول خرچی ہوتی ہیں شادی کے بعد سے مظاہر جو ہے اس کا ذکر ان کا ذکر آ چکا ہے جی اور جو مظاہر ہے اس میں جیسے کارڈ کی یہ بہت اہم بات ہے کارڈ جو ہے بہت مہنگے مہنگے وہ بنائے جاتے ہیں جی اتنے مہنگے مہنگے کارڈ ہوتے ہیں کہ اس ایک کارڈ کبھی کبھی ایک کارڈ کی قیمت اتنی ہوتی ہے کہ اس سے ایک غریب آدمی کے ہفتے بھر کا راشن چل سکتا ہے جیسے اندازہ بتائیے سب سے مہنگا کارڈ کتنے کا دے گا مہنگا کارڈ مجھے اب کوئی اندازہ نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ کبھی کبھی خبریں آتی رہتی ہیں کہ فلاں کے ہاں مہنگا کارڈ دیا گیا وہ چاندی کی تھالی میں دیا گیا تھالی میں ساتھ میں کچھ ایسا بھی کچھ پیسے رکھے گئے ایسے بھی کارڈ جو ہے لوگ کاجو بادام چاکلیٹ وغیرہ سب اسی طرح بالکل تحفے میں جو ہے وہ کاجو بادام کے پیکٹ دیے جاتے ہیں کارڈ کے ساتھ تو یہ تمام قسم کے یہ فضول خرچی ہے اسی طرح ایک فضول خرچی جو بہت زیادہ شادی میں ہوتی ہے وہ کپڑوں کے تعلق جی دلہن کا کپڑا جو لہنگا کہتے ہیں وہ پورا سیٹ ہوتا ہے وہ 25,000, 50,000, 1,00,000, 2,00,000 اور بھی اس سے زیادہ جاتا ہے اور وہ دلہن ایک دن پہنتی ہے بس یا کبھی ہوا کوئی بائی چانس ہی شاید کوئی دلہن ہوگی جو کبھی زندگی میں دوبارہ اسے پہن لے گی وہ 1,00,000 ایک دن کے بعد وہ ضائع ہو جاتا ہے بہت بڑی فضول خرچی 10-12, 12-14-15 جوڑے اس کے علاوہ پھر دلہا کا کپڑا اور صرف دلہن اور دلہے کا بھی کپڑا صرف ایک ہی دن کا رہتا ہے اس کے بعد اگر کوئی پہن کے نکلے تو لوگ مذاق اڑائیں گے اس کا اور اس کے علاوہ میں نے دیکھا خود اندازہ لگایا کہ صرف مسئلہ دلہن اور دلہا کا نہیں ہے دلہن دلہا ان کے پورے گھر والے ان کے رشتے دار بھائی بھائی کے لڑکے لڑکیاں تمام ملا کر جو
खर्चा होता है कपड़ों का वो 50 लाख पे पहुंच जाता है। और ये कौम की रकम ठीक है उनकी, लेकिन ये कौम की किसी अच्छे फायदे में लगाई जा सकती थी, लेकिन वो एक दिन में दो दिन के लिए वो पूरी रकम जाय करती जाती जी जी। इसी तरह एक मजहर मैंने 5-8 लाख रुपया नॉर्मल शादियों में बजट बना के लोग चलते हैं, 5-8-10 लाख रुपए तक का। कुछ हिसाब तो ऐसे जो मैंने इशारा किया, कुछ हिसाब जैसे कपड़ों के है ना, कपड़ों का जोड़ते जो है वो भाई के भाई ने भी इंतजाम किया अपने लिए कपड़े का, 2-3 जोड़े सिला लिए, फिर भाई ने अपने बच्चों का भी सिलाया, जबकि शादी उसके घर में नहीं, भाई के लड़के की शादी है, लेकिन सिलाना करनी है, अब उसने बच्चों का भी सिलाया, तमाम मिलाकर पूरे खानदान का 50 लाख रुपया बाद दफा खाली कपड़ों में चला जाता है, या 10 लाख 5 लाख अपने एतबार से वो सिर्फ कपड़े में चलेगा। शेख किफायतुल्लाह साहब, मुंबई में एक शादी का जिक्र करूँ मैं, बहुत पहले की बात है, नाम लेना मुनासिब नहीं है, मतलब अहले हदीस के यहाँ शादी हुई तो इत्तेफाक से मैं भी मौजूद था, तो उसमें लड़की का स्टेज अलग, लड़के का स्टेज अलग, और लड़की की स्टेज के पीछे औरतें, और इधर बल्कि बाद फिल्मी शख्सियात आईं, उन्होंने लड़के से मुसाफा किया, लड़की से मुसाफा किया, पैसा देते हैं उनको लाने के लिए भी, जो फिल्मी शख्सियात आती हैं उनके लिए भी पैसा देते हैं। जी जी ये भी हुआ। इसी तरह पहले तो ये होता था कि कैमरा मैन रख लेते हैं, अब तो वो जीमी जीप और 5-5, 10-10 कैमरे, और बिल्कुल जैसे फिल्मों की शूटिंग होती है वैसे शादियों की शूटिंग हो रही है आजकल। इसमें जो दूसरी खवातीन शिरकत करती हैं उनकी भी तस्वीर वो लोग रिकॉर्ड कर लेते हैं बगैर इजाजत के, जबरदस्ती। इसमें एक मजा और था कि निकाह के दिन लड़की वालों की तरफ से खाना, ठीक है, आप फिक्र एतबार से बात कर सकते हैं उस पर, इंशाल्लाह ताला बात होगी अभी थोड़ी देर में। एक मजार ये सिर्फ मजार ही नहीं है बल्कि वो उसकी इजाजत भी नहीं होनी चाहिए, कि आजकल एक फैशन बना हुआ है जो वीआईपी गेस्ट होते हैं शादी में उनके लिए लड़कियों का इंतजाम होता है खाना खिलाने के लिए। ये बहुत अहम बात है, ये बहुत दीनदार इलाकों में भी बात मरता है, घरानों में देखने में लड़कियां खाना खिलाती हैं, वो भी मतलब नाकिस कपड़ों में, नाकिस कपड़ों में। अच्छा ये जो मजाहिर की बात हुई है तो इस मुनासिबत से ये भी जिक्र कर दूं कि ये सारे खर्चे, बड़े बड़े खर्चे इन फजूल चीज़ों में होते हैं, लेकिन निकाह से जो दो इस्लामी रिश्ता है, एक महर का और एक ही कोई निकाह पढ़ाने वाला आता है, तो ये दो चीज जो दीन से जुड़ी हुई है इसमें इसके लिए पैसा नहीं निकलता है। महर कितना? 555। हाँ, 1 करोड़ खर्चा कर रहा है और महर 5,001 रुपए, कोई 10,000 हाँ, और वो जो इमाम बेचारा आता है, यानी सारे मेहमानों में सबसे कम इज्जत उसी बेचारे को मिलती है जो मौलाना इमाम बन के आता है निकाह पढ़ाने के लिए, ना कोई उससे मुसाफा करता है, ना सलाम करता है, ना किसी जगह बिठाता है। लेकिन एक तबके में ये भी होता है ना, एक बल्कि एक फजूल खर्ची का एक मजहर ये भी है कि बाज लोग दिखावे के लिए बहुत बड़े किसी आलिम को बुलाएंगे, कोई मुफ्ती है, बल्कि बाज लोग तो कोशिश करते हैं इमाम हरम आकर के निकाह पढ़ा दें। ये चीज खास तौर से आम लोगों में नहीं, एक खास जमात, अब नाम क्या लूं, उनके यहाँ रुझान बढ़ रहा है। मैं एक शादी में शिरकत किया हूँ, वहाँ पे इमाम हरम को मदऊ किया गया निकाह पढ़ाने के लिए, लेकिन वो नहीं आ सके थे। जी जी, सारे वसाइल इख्तियार कर लिए गए थे उनको बुलाने के। और भी इस तरह की खबरें आती रहती कि भाई बहुत दूर से किसी बड़े आलिम को बुला रहे हैं निकाह पढ़ाने के लिए। भाई अल्लाह के रसूल के जमाने में आप ही ने बताया शादियां हो रही हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं पता चला, और यहाँ तो बहुत बड़े आलिम को किसी को बुलाएंगे, वो भी एक स्टेटस बन गया बाज़ लोगों के लिए कि उसको निकाह पढ़ाने के लिए फला इतने बड़े मौलाना आए थे निकाह पढ़ाने के लिए। अच्छा आपने तो शुरुआत की थी मंगनी से, मंगनी से पहले जो लड़की देखने का प्रोसीजर होता है, ये तो मंगनी तो होता है कि निकाह तय हो रहा है, निकाह तय होने से पहले जो लड़की देखने जाते हैं उसमें अच्छा खासा खर्चा होता है। मैं एक मौलवी साहब को जानता था, मतलब पुरानी बात, आज से 20 साल पुरानी बात बता रहा हूँ, कि उनकी तनख्वाह जो है वो 2,000-2,500 थी, किसी मदरसे में पढ़ाते थे, और लड़की उनकी जवान हुई तो 2,000-2,500 आते थे, और थोड़ा खेती बाड़ी थी उनकी, तो लड़की देखने वाले आते, तो हमारे यहाँ लड़की देखने वाले जब आते हैं तो एक और आदमी नहीं आएगा, ना सॉरी उसकी माँ आएगी, 2-4 सोमो भर करके लोग सिर्फ लड़की देखने के लिए आते हैं, औरतें मर्द सब, बहनों ही बहनें, उसका बाप सब आ जाते हैं, और उसके बाद वो उनकी जियाफत में वो बेचारे जो 2,500-2,500 कमाते थे वो खर्चा हो जाता था, और उसके बाद दूसरे दिन वहां से पैगाम आता था कि लड़की पसंद नहीं आई। ये तो मंगनी की शुरुआत तो तय होने के बाद होती है, तय होने से पहले ही जो है फजूल खर्चियां, तमहीद है उसमें ही अच्छा खासा फजूल खर्ची, फिर हल्दी मेहंदी की रस्म हमारे यहाँ होती है मुंबई के अंदर, उसमें अच्छा खासा पैसा खर्च किया जाता है, बल्कि शादी जिस दिन होने वाली रहती है उससे एक हफ्ता पहले से डीजे बजना शुरू हो जाता है, पूरी गलियों में लाइटिंग शुरू हो जाती है, मेहंदी के रंग के कपड़े सिलाए जाते हैं तमाम। अच्छा खवातीन का तो मसला ऐसा है ना कि अगर मान लीजिए रस्में इतनी ज्यादा होती हैं मुंबई में, 8-8, 10-10 रस्में होती हैं, हर रस्म में अलग कपड़ा होना चाहिए उनका, वरना उनकी तौहीन हो जाएगी, उनका उनके बच्चों का कपड़ा, निकाह में पहना हुआ कपड़ा वलीमे में नहीं पहन सकती हैं, जो उस वक्त लड़की को देखने गए थे जो कपड़ा पहने थे
वो अगर निकाह में पहन लिए तो लड़की के वाले देखेंगे तो बोलेंगे देखो इसके पास एक ही जोड़ा लगता है, उस वक्त जो पहनी थी वही पहना हुआ है। तो बहरहाल मज़ाहिर बहुत सारे नुकसान जी जी कर दूं, ये बात तो रह जाएगी। अब तो ऐसा भी होता है कहीं कहीं कि जैसे बारात के लोग आए, अब लड़की वाले क्या करते हैं उनसे, ये पलंगा बिछवाई, हाँ ये भी सब पिसवाई, मेहंदी पिसवाई और पता नहीं क्या क्या, दूल्हा उठवाई। मैं अपना जिक्र करूं, मैंने जब की शादी की तो मैंने कहा ऐसा है आपके पोनी आपके मुआविन है जी जी, आप उनको दे दीजिएगा, दे दीजिए हाँ। मेरे पोनी मेरे मुआविन है, मैं उनको दे दूंगा, मैं उनको दे दूंगा जी जी। लोगों ने बहुत अच्छी बात है जी जी। शेख अब्दुल शुकुर साहब, इसका क्या नुकसान है, इतनी महंगी शादियों का नुकसान क्या है? महंगी शादियों का नुकसान ये है कि हम शादी को मुश्किल बना दें जी, और जब शादियाँ मुश्किल हो जाएंगी तो उसके बहुत सारे नुकसान उसके बाद जी जी। शादियाँ वक्त पर नहीं होंगी तो जिना ज्यादा आम हो जाएगा, हो नहीं रही है वक्त पर, 30-30 साल के दूल्हे दुल्हन बैठी हुई है, निशानी हो रहा है। इसी तरह खुदकुशी के रुझान बढ़ेंगे, लड़की में भी बढ़ेंगे और लड़की के वालदैन में भी बढ़ेंगे, ये भी हो रहा है, बहुत हो रहा है। और एक अहम नुकसान ये है कि जो पैसा खर्च किया जाता है, ये बहुत अहम बात है कि और भी चीज़ों के साथ जो पैसा खर्च किया जाता है वो पूरी तरह ज़ाय हो जाता है। हाँ, तो फजूल खर्ची तो है ही, लेकिन वो पैसा जो है वो ज़ाय हो जाता है। जो पैसा एक बाप, जिसको समझिए कि जो पैसा बाप वो पैसा अपने बच्चों की तालीम में लगा सकता था, अपने घर के बनाने में लगा सकता था, और भी चीज़ों में, अपने कारोबार में, अपनी नौकरी में लगा सकता था, वो पैसा वो अपने बच्चों की शादी में उसे खर्च करना पड़ जाता है। और बहुत सारे बाप तो जब से बेटी पैदा होती जब से लेके पैसा जमा करते हैं ताकि शादी में पैसा काम आए। मैंने औरतों को देखा है शेख, यहाँ मुंबई से जाती हैं तो कंघी मिलेगी, कोई बॉल मिल गया, ले जा करके कहाँ ले जा रही हैं, बच्ची के टंकर में डालना है। बच्ची कितनी बड़ी भी 7 साल की है, 7 साल से उसका टंकर जमा करना शुरू कर देते हैं। और खुदकुशी, आपने एक बात कही, खुदकुशी तो छोटी, मतलब एक निस्बतन छोटी चीज़ है, कत्ल जो हो रहा है लड़कियों का, रहमे मादर में कत्ल कर दिया जा रहा है, उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि लड़की बोझ बन गई माशरे के अंदर। जैसे ही पैदा होती है, बहुत सारे इलाकों में इस वक्त सूरत हाल इस तरह की हो गई है ना कि तनासुब परसेंटेज जो है वो लड़कों का बढ़ गया है, लड़कियां कम रह गई हैं शादी के लिए। और उसकी बहुत बड़ी वजह ये है कि शादी करना इतना बड़ा बोझ हो गई है कि बाप याफियत समझता है कि अगर लड़की है पेट में तो वहीं मार डालो। और जो लोग वहीं नहीं मार पाते हैं, इस तरह की भी रिपोर्ट आई कि कुछ इलाकों में हिंदुस्तान के खास तौर पे लड़कियों की डायरिया से मौत बहुत ज़्यादा हो रही थी, 5 गुना ज़्यादा मौत हो रही, एक लड़का मर रहा है तो 5 लड़कियां मर रही हैं डायरिया से, और इसी तरह से निमोनिया से 5 लड़कियां मर रही हैं, एक लड़का मर रहा है। हालांकि लड़कियों की शरह अमवात कम होती है लड़कों से, क्योंकि लड़कियां बीमारी से ज़्यादा तेज़ी से लड़ पाती हैं। तो जब तहकीक की गई तो ये पता चला कि लड़की पैदा होती है तो उसको गीले टॉवल में लपेट देते हैं, उसको निमोनिया हो जाता है, क्योंकि पेट में नहीं मार पाए थे, नहीं पता चला था लड़की है, पैदा होने के बाद गीले टॉवल में लपेट देते हैं, मर जाती है लड़की, निमोनिया होता है, लेकिन कोई केस नहीं बनता क्योंकि बीमारी से मरी है। और शराब की बूंदे जो है उसके मुंह में डाल देते हैं, डायरिया हो जाता है, मर जाती है, लेकिन कोई कत्ल का रिपोर्ट नहीं बनती क्योंकि। तो ये इतना बड़ा मसाला है ये, और सारी चीज़ों की बुनियाद है शादी में होने वाली फजूल खर्ची। बाप जो सोचता है कि मेरे पास इतना पैसा नहीं है कि मैं इसको हलाल जरिए से कहीं इसका निकाह कर सकूं, तो ये सारे मसाइल होते हैं। और क्या नुकसान है शेख के, फायदा आपकी नज़र में? एक नुकसान ये भी है कि कभी तलाक की नौबत आती है जी, या खुला की नौबत आती है, तो वो चीज़ भी मुश्किल हो जाती है, मुश्किल हो जाती है जब इतने खर्चों से। हालांकि तलाक आसान होना चाहिए माशरे के अंदर, जैसे निकाह आसान है, उसे तलाक भी आसान होना चाहिए। कोई रिश्ता नहीं चलने लायक है तो आसानी से खत्म कर देना चाहिए, लेकिन इतने खर्चों से जो शादी हुई है उसके बाद जब तलाक और खुला की नौबत आती है तो वो मसला भी हल, जो कि हल है, तलाक एक हल है, वो हल भी सही ढंग से नहीं हो पाता है, नहीं हो पाता। इसके अलावा एक बड़ा साल मुकदमा चलता है जी जी, इसका भी जिक्र कर दीजिए, मुकदमा चलता साल उसी पैसों की वजह से सब होता है। और एक बहुत बड़ा नुकसान ये है कि इतने खर्चे करने के बाद बाप या उसके लड़की के भाई उसको विरासत से महरूम कर देते हैं, ये बहुत बड़ा मसला है कि। और मसला ये होता, अब देखने में तो छोटी बात लगती है कि एक फैमिली में विरासत नहीं देगी, लेकिन हकीकत में जब हर फैमिली में ये होता है, इस्लाम के इक्तिसादी निज़ाम का जो एक सुतून है विरासत, वो टूट फूट का शिकार हो जाता है, दो ही सुतून फिर विरासत नहीं मिलने से बहुत सारे मसाइल जन्म लेते हैं, मसाइल खत्म होते हैं जी जी। तो ज़कात के बाद जो दूसरा निज़ाम है इक्तिसादी विरासत का, वो नाफिज नहीं हो पाता है। ये तलाक वाली जो बात आपने कहना, उससे एक बात मेरे भी जहन में आई कि जो तनाज़ात होते हैं खानदानी, सास बहू के झगड़े, बहुओं के ससुर से झगड़े, उसके पीछे भी ये जहेज और महंगी शादियों का बहुत बड़ा हाथ होता है। क्योंकि क्या होता है, एक लड़की जब ये देख रही है कि मेरे बाप पर इतना बोझ बने हुए हैं, तो जब वो बहू बन के आती है और उसको इख्तियार मिलता है, तो वो सारी दुश्मनी अपनी सास से फिर निकालती है। यानी क्योंकि हम शुरुआत ही नफरत से कर रहे हैं ना निकाह की, दबाव डाल करके जलील करके लड़की वालों को शुरुआत कर रहे हैं, तो फिर वो जो है सारा अपना बोझ जो है वो जो सारा अपना गुस्सा होता है, एंगर होता है, फिर वो सारा बदला लेती है, फिर
सास से बदला लेती है, ससुर से बदला लेती है। एक नुकसान ये होता है कि जो औरत दहेज के सामान ज्यादा लाती है बहुत मगरूर भी हो जाती है, वो मगरूर हो जाती है, जाहिर सी बात है, वो अपने शौहर को किसी की नहीं सुनती, अपनी सास या अपने खुसर को समझती नहीं है, और उसका अंजाम क्या होता है कि कुछ बरसों के बाद तलाक हो जाता है। तलाक हो जाती है, जाहिर सी बात है कि मर्द को कवाम खा गया क्योंकि वो अपना माल खर्च करता है। तो जब औरतें माल औरत लेकर के आएगी तो फिर वो कवामियत मर्द की क्यों तस्लीम करेगी। इज़दवाजी जिंदगी जो है बिल्कुल मुश्किल हो जाती है, वो नुकसान है। जी जी, अच्छा एक बहुत बड़ी चीज़ ये भी देखने में आ रही है महंगी शादियों की वजह से कि ये जो इश्क मोहब्बत का फितना है, अब शहरों में खास तौर पे ये देखने में आता है ना कि माँ बाप ये सोचता है कि मैं तो शादी नहीं करा सकता, हाथ उठा लेता है अपने वो कि मेरे बस की बात नहीं रह गई, ये 5 लाख रुपया जमा करके अरेंज मैरिज करना ये हमारे बस की बात नहीं रहेगी, वो लड़की को आजाद छोड़ देता है, तुम जाओ अपना शौहर ढूंढो, फंसाओ और शादी करो। अब ऐसी लड़कियां जब आजाद होती हैं, अब ये सोचती अच्छा ये कितना बड़ा अलमिया है हमारे माशरे का, अरेंज मैरिज 5 लाख में होगा, लव मैरिज 10 रुपए में हो जाएगा, बिल्कुल सही, पेपर उठाओ वकील के पास जाओ साइन लो और लव मैरिज हो गया। तो अब ये लव मैरिज का जो रुझान बढ़ा है उसकी बहुत बड़ी वजह महंगी शादी है। माँ बाप आजाद, माँ बाप खुश हो जाते हैं, चलो लड़की फंसा करके लेके आ गई है और शादी हो गई, हमारे सर के ऊपर से बोझ हट गया, ये रुझान बढ़ता जा रहा है। और इस रुझान की वजह से जब लड़की आजाद होती है तो फिर वो सिर्फ मुसलमान लड़का नहीं देखती है, फिर वो काफिर लड़का मिला उसको भी फंसा लेगी। मुसलमान लड़कियों के इर्तेदाद के पीछे बहुत बड़ी वजह शादियों का महंगा होना है। बहुत सही बात की। तो यानी ये मसला सिर्फ माल के जिया का मसला नहीं है कि माल जाया हो रहा है, इस मसले के साथ माशरे के बहुत सारे मसाइल जुड़े हुए हैं। ये मसला हल होगा इंशाअल्लाह ताला तो बहुत सारे मसाइल हल होंगे। शेख किफायत साहब, एक बात जो आमतौर पर लोगों के जहन में आती है जब उनको समझाया जाता है कि सादगी से शादी करो, तो उनके जहन में ये बात होती है कि भाई अब पैसा मेरा है, मेरी शादी है, ज़िंदगी में एक बार होने वाली है, तो मैं उसके हर हर लम्हे को यादगार बनाना चाहता हूँ ताकि ज़िंदगी भर मुझे वो मौका याद रहे। तो जो लोग ये सोचते हैं कि भाई मेरे पर्सनल मामले में आपको दखलंदाजी करने की क्या ज़रूरत है, ऐसे लोगों को ऐसे समझाया जाए? कई तरह से समझाया जा सकता है, इंशाल्लाह मशाइख भी जिक्र करेंगे, मैं एक दो बातें जिक्र करूं। सबसे पहली चीज़ ये कि जो ये बात है कि मेरा पैसा है मैं जैसे चाहूँ करूँ, तो ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला क़यामत के दिन पूछेगा कि पैसा कहाँ से कमाया, बहुत अहम बात है, और कहाँ खर्च किया। हाँ, मिन अयना इक्तसबा व फीमा अनफ़क़ा, तो अल्लाह के यहाँ जवाब देना पड़ेगा कहाँ से कमाया था और कहाँ खर्च किया, क्या ये वो जगह है यहाँ खर्च करने के लिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन, तो महंगी शादी करने वालों के लिए तो बहुत बड़ा मसला है कि कयामत के दिन जो 5 सवाल होंगे उसमें से, तो इसमें बहुत फंसेंगे। ये कहना कि माल मेरा है मुझे आज़ादी है, नहीं आज़ादी है जी जी, बल्कि अल्लाह ताला के हुक्म के ताबे होकर ही वो अपना माल खर्च कर सकता है, बाकायदा इस पर सवाल होगा, ये एक बात। दूसरी बात ये कहना चाहता है कि मैं यादगार बनाना चाहता हूँ, तो यादगार भी अपनी मर्जी से हर चीज़ को नहीं बना सकता जी जी। अल्लाह के नबी की यौम पैदाइश है, उसको भी कुछ लोग यादगार बनाना चाहते हैं, महफिलें रचाते हैं, लेकिन क्या उलमा उसको सपोर्ट करते हैं, उसको मानने के लिए तैयार नहीं। तो जब अल्लाह के नबी की यौम पैदाइश, यौम रसालत, इन जैसी चीज़ों को यादगार नहीं बनाया जा सकता है, तो एक आदमी अपनी शादी को क्यों यादगार बनाएगा? एक आदमी अपनी यौम पैदाइश को बोले मैं यादगार बनाना चाहता हूँ, यो मैं अकीका को बोले मैं यादगार बनाना चाहता हूँ, तो ये अपने तरफ से कैसे तय कर लेगा कि मैं यादगार बनाना चाहता हूँ। और मजीद ये कि यादगार बनाना किसी भी चीज़ को, उसका कोई तसव्वुर होना चाहिए, इस्लाम में कोई तालीम होना चाहिए, वरना तो बहुत सारे लोग एक ही चीज़ को यादगार बनाए फिरते हैं, तो वो एक तरह से इसराफ है। जी जी। अपनी मर्जी से तय करना कि मैं यादगार बनाऊंगा, ये इसराफ में आता है। ज्यादा यादगार बनाए, कयामत के दिन याद आएगा उसको जब सवाल किया जाएगा, तो शरीयत के लिए ऐसे यादगार नहीं बनाना चाहिए जो हमारे लिए वबाल हो जाए। और एक और चीज़ ये भी है, और यादगार बनाना भी जो है शेख, यादगार बनाना है भाई बीवी से मोहब्बत करो, बीवी पे खर्चा करो, दिखावे से कोई चीज़ यादगार नहीं होती है। शेख अब्दुल शुक्र, आप कुछ कहना चाहते हैं? इसमें दो बातें और हैं। जी जी। एक तो ये कि अगर किसी आदमी को मालूम हो कि ये अभी मेरी शादी पहली शादी है, जी जी, शायद मुझे दूसरी शादी करना पड़े, जी जी, तीसरी शादी करना पड़े, हाँ, अगर ये जहन में उसको होगा तो इंशाल्लाह वो पहली शादी को यादगार नहीं बनाएगा, इतना यादगार नहीं बनाएगा, वो सोचेगा कि भाई अभी और भी शादी करना है। तो होता क्या है, जी जी, जो लोग दूसरी शादियां करते हैं जी, बड़ी शादी में सोच होती है ना, अरे उसमें तो वलीमा भी नहीं खिलाते हैं, पता ही नहीं चलता, नहीं खिलाते रखते हैं। एक चीज़ और है, उन्हें समझाया जा सकता है कि भाई तुम्हारे ऊपर सिर्फ यही जिम्मेदारी नहीं है कि भाई लड़के की शादी कर दो या अपनी शादी कर दो, तुम्हारे जिम्मे तो घर की तामीर है, बच्चों को पढ़ाना है, बच्चों को तालीमी मुस्तकबिल देना है। हाँ। अगर तुम 100 रुपए ही खर्च कर दोगे तो अपने बच्चे को, इससे कि तालीम बड़ी महंगी हो गई है, जी जी। तो अपने बच्चों को मुस्लिम अलीगढ़ में जाए, मिल्लिया में जाए, हमदर्द में
कैसे पढ़ा पाओगे, उसके जहन को मोड़ने की जरूरत है कि यार मुसीबत चीजों में खर्च करो, खर्च करना है तो पैसा जिसका तुम्हारे मुस्तकबिल में फायदा हो, लोग आएंगे खाकर चले जाएंगे तुमको क्या फायदा होगा, तुमको तो कोई फायदा नहीं। वो बहुत अच्छी बात आपने कही, यानी बल्कि हमारे यहाँ एक तरह का फिक्री जवाल और लोगों की जो है फिक्री नासमझी की एक दलील है कि जहाँ खर्च करना होता है वहाँ जेब से पैसे नहीं निकलते। बच्चा जो है वो 12 साल का हुआ तो भेज देंगे जाओ बंबई कमाने के लिए, जी सही, वहाँ पर पैसा नहीं खर्च करेंगे कि थोड़ा पैसा खर्च करके तालीम वाला दिलाएं, और जहाँ पे दिखावे की बात है वहाँ फजूल खर्ची करेंगे, हालांकि मुस्तकबिल में उसका कोई फायदा नहीं। शेख अब्दुल शुकूर साहब, आप एक बात ये भी कह रहा था कि जैसे एक तो ये है कि शरीर इंसान को जवाबदेही का एहसास हो, क़यामत में उसको जवाब देना होगा, उसके साथ साथ जो है जो इस्लाम का तसव्वुर है उम्मत इस्लामिया का, मुसलमानों की हमदर्दी का तसव्वुर, नबी ने फरमाया कि मुसलमानों की मिसाल एक जिस्म की तरह, जी ये भी जहन में रहना चाहिए कि मैं बहुत ज़्यादा खर्चा कर रहा हूँ लेकिन मेरे जो गरीब मुसलमान भाई हैं उनकी बुनियादी ज़रूरतें पूरी नहीं हो रही हैं। बहुत है। इसका ख्याल जो है ये कौम का ख्याल रखना ज़रूरी है, ये फिक्र भी होनी चाहिए। एक और पॉइंट कि कौम वाली बात जो आपने कही ना उस पर मैं कौम वाली जो आपने बल्कि बेनियाजी भी बल्कि शायद गुरबा की दिल आजारी भी हो जाती है। जी जी, ये कौम की जो आपने बात कही उससे एक और अहम बात निकल करके आती है कि हमारे माशरे में जो पैसे वाले लोग पैसा खर्चा करते हैं, हो सकता है उनके लिए मुश्किल ना हो लेकिन वो मुश्किल मेयार बना देते हैं, गरीब को मजबूरन खर्चा करना पड़ता है। यानी ये इससे सिर्फ एक नुकसान आपका नहीं हो रहा, हो सकता है किसी अमीर आदमी के लिए कोई बहुत बड़ा मसला ना हो 2-5 लाख रुपया खर्चा कर देना, पर वो 2-5 लाख रुपया दिखावे के लिए खर्चा कर देता है, गरीब के लिए मजबूरी बन जाती है फिर 2-5 लाख रुपया खर्चा करना, तो आप गोया कि अपने कौम के गरीब पे जुल्म कर रहे हैं। दूसरी बात, शायद उसको नफसियाती अंदाज में ये भी समझाया जा सकता है कि देखिए ये हकीकी खुशी नहीं है, इंसान कितनी भी दौलत लुटा ले, किसी भी किस्म का खा ले, पीले कपड़े पहन ले, ये हकीकी खुशी नहीं है। हकीकी खुशी जो है वो इंसान को अल्लाह ताला की इबादत से, ज़कात में खर्चा करने से, सदक़ात में देने से, लोगों की मदद करने से, अच्छे काम करने से ही असल खुशी इंसान को हासिल होती है। ये जज्बा उसके अंदर जो है बेदार करने की, बल्कि उसको ये समझाया जाए कि भाई जो तुम दिखावा लोगों के सामने करके लोगों की नज़र में बड़ा बनने की कोशिश कर रहे हो, सादगी से शादी करो, अल्लाह की नज़र में बड़ा बनने की कोशिश करो। ज्यादा अहम ये कि अल्लाह के यहाँ बड़ा कौन है, ना ये कि लोगों के यहाँ बड़ा कौन है, बल्कि उसमें दुनियावी फायदा भी इसको समझना चाहिए। बाज़ दफ़ा लोग नहीं समझ पाते हैं कि दुनियावी फायदा भी है कि अगर मैंने अपनी ज़िंदगी में लोगों की मदद की है, 50 लोगों की, 100 लोगों की, 1000 लोगों की उनकी मदद की है, कल मेरे साथ कोई मसला आएगा तो ये 1000 लोग मेरे साथ होंगे। जी, लेकिन अगर मैं अपने आप पर खर्च कर लूँगा तो मेरे साथ कोई नहीं। जी जी, बल्कि इसकी मिसालें भी हिंदुस्तान वगैरह में कई जगहों पे मिलती है कि बहुत अमीर आदमी ने गालिबन गुजरात का कोई हीरे का ताजिर था, अपनी बच्ची की शादी की तो 50 गरीबों को घर बनवा के दिए, एकदम सादगी से शादी की, उसके बदले में 50 गरीबों को घर बनवा करके दिए, तो ये तो बहुत अच्छी यादगार हो गई। अगर यादगार बनाना है तो नेकी के कामों का यादगार बनाओ, गुनाह के यादगार होते हैं। कुरला में एक साहब को जानता हूँ, मैं शादी की तो बात नहीं कर रहा लेकिन उनकी खास बात यह है कि उन्होंने अपने पूरे खानदान को, अच्छे पैसे वाले हैं, अच्छा कारोबार कर रहे हैं, उन्होंने अपने पूरे खानदान के हर फर्द को कहीं ना कहीं लगाया। जी जी, दूर के रिश्तेदार को। जी जी, फायदा ये है कि कल को उनके लिए दुआ करने वाले ज्यादा होंगे, असला रहमी है उनके लिए दुआ करने वाले ज्यादा होंगे, उनकी मदद करने वाले ज्यादा होंगे, तमाम फायदे इंसान को हासिल होंगे। यानी आदमी को पैसा खर्च ही करना है, अगर अल्लाह ने सदका करे होगा, सबसे अच्छी यादगार सदका है, उसका दुनिया में भी फायदा आखिरत में भी फायदा है। जी मोहतरम नाजरीन, महंगी शादियों के कौन कौन से मज़ाहिर हमारे माशरे में पाए जाते हैं, कौन कौन सी चीज़ें हैं जहाँ पर फजूल खर्चियाँ होती हैं, उस पर मशायख ने बहुत तफसीली अंदाज में गुफ्तगू की। इससे हमको अंदाज़ा होता है कि हमारे उलमाए किराम मस्जिद में बैठ कर के सिर्फ अल्लाह अल्लाह नहीं कर रहे हैं, लाइब्रेरी में बैठ कर सिर्फ किताबें नहीं पढ़ रहे हैं, उनकी बहुत गहरी नज़र माशरे की बारीकियों पर भी है। इसलिए माशरे की असलाह का भी कोई काम अगर होगा तो वह अहले इल्म की रहनुमाई में होगा। हमारे माशरे में ऐसे बहुत सारे मज़ाहिर पाए जाते हैं जिन पर आज गुफ्तगू हुई आज की इस मजलिस में, इसी तरह से उसके नुकसानात क्या हैं माशरे के अंदर, उस पर भी बहुत तफसीली गुफ्तगू हुई। इस गुफ्तगू को सिर्फ वीडियो तक महदूद नहीं होना चाहिए, हमारे जो अइमा अहले इल्म जो बिलासुबह शेख अबुल्लाह सुवैदी साहब जैसी बुज़ुर्ग शख्सियत हमारे दरमियान मौजूद हैं, उनसे इस्तेफादा करने के लिए ये वीडियो देख रही हैं, उनको ये चाहिए कि ये पैगाम मिंबरों के ज़रिए से भी आम करें, लोगों से ज़ाती मुलाकात में भी जाकर के लोगों को समझाएँ। और इसी तरह से एक मिजाज ये बनना चाहिए कि इनफरादी तौर पर भी जिनके घर में शादी है और ख़ास तौर पे जिनके घरों में शादी का दौर करीब है, उन तक के ये पैगाम पहुँचाए जाएँ ताकि शादियों में सादगी आए, माशरे पर रसूम व रिवाज का जो बोझ लाद दिया गया है वो बोझ हल्का हो, शादियों के मामले में जो जंजीरों में जकड़ दिया गया है माशरे को, इन रसूम व रिवाज की जंजीरों से हमारा माशरा आज़ाद हो सके,
ये माशरे को आज़ादी दिलाने की एक तहरीक है और हम उम्मीद करते हैं कि इस तहरीक में आप भी हमारा हर तरह का ताउन करेंगे। इन्हीं बातों पर हम आज की गुफ्तगू का इख्तिताम करते हैं। इंशाल्लाह ताला महंगी शादियों के हवाले से इनका इलाज क्या होना चाहिए उस पर हम अगले एपिसोड में गुफ्तगू करेंगे अहले इल्म के साथ। तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। समाज से बुराई मिटाने में आई प्लस टीवी की मदद करें, अपना ताउन ऑनलाइन ट्रांसफर करें। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें